हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये एक पार्सल जो मैंने अमेज़न से मंगवाया है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, इसमें निकलता है ये एक छोटा सा बॉक्स। बेसिकली इसमें एक वॉच है जो मैं आपको बताता हूँ। डिजिटल वॉच जिसको हम स्टडी या किसी दूसरे कार्य में यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें ये पॉलीथीन जैसा निकलता है। तो दोस्तों, ये एक डिजिटल वॉच टाइमर जिसको मैंने यूज़ करने के लिए मंगवाया था। तो ये मुझे वैसे तो रेट इसकी 999 है, पर मुझे ये 250 रुपये के करीब पड़ी थी। तो ये कुछ इस प्रकार की वॉच होती है जिसमें हम टाइमर सेट कर सकते हैं और इसे हम कहीं पर भी रख सकते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत यूज़गार साबित हो सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही नई वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो उसको शेयर भी करिए। थैंक यू।